يا حبيب الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لي خمسة أتفي بها حر الغبار الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناكما والخاتمة غوث اعظم بمن بيسر وساما مدد قبل دي مدد كعبه امام مدد قال لي النار يا غوث اعظم بي سنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم بی سنم پادریم و چشتیم نارے یا مرشد بی سنم دمز شیخ شعیب الاولیاء و تاج الشریعہ بودی آسم بی سنم سرتابہ قدم اے تنی سلطان زمن پول لب پول بہن پول زمن پول بدن پول کیا بات ہے رضا اس چلنستانی کرم کی کیا بات ہے رضا اس چشمستانی کرم کی زہرا ہے کلی جس کی حسین اور حسن کو آج میرے مولا سے میرے خواجہ محبت کے انجمن کو سجاتے ہیں اور عاشقوں کے مابین کہتے ہیں شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی است حسین دی پناہ است حسین سردار ندار در مست عزیز حقا کی بنا الہ الہ حسد حسین بلا ثبوت شہ مشرقین بن جاتے جناب زہرا کے نور عین بن جاتے نہ ہوتی شرط دو سر سجدے میں کٹانے کی یہ وہ زمانہ ہے کہ لاکھوں حسین بن جاتے حضرات آج ماہ محرم الحرام کی 10 تاریخ ہے اور اسی تاریخ کو میدان کربلا میں 61 ہجری میں ہمارے اور آپ کے امام شہید اعظم فکر صبر و رضا امام الشہداء نے اپنے جانثاروں کے ساتھ جام شہادت کو نوش کیا. آپ نے اختصار کے ساتھ امام صاحب سے سماعت کیا ہے, انشاءاللہ وہ منظر بھی ہم سماعت کریں گے, لیکن مکہ المکرمہ سے مدینہ شریف اور مدینہ مکہ المکرمہ سے کربلا شریف تک کی مسافت کتنی ہے, جب اس تعلق سے دنیا کے لوگ طے کرتے ہیں تو کہتے ہیں 3 ذی‌الحجہ کو امام حسین قافلے کے ساتھ مدینہ مکہ سے کربلا کے لیے روانہ ہوئے, مکہ مکرمہ سے 3 ذی‌الحجہ کو نکلے اور 2 محرم کو ایک روایت کے مطابق اور ایک روایت کے مطابق 1 محرم کو امام حسین کربلا پہنچ چکے ہیں. تو 3 ذی‌الحجہ کو امام حسین کا نکلنا اور 1 محرم کا پہنچنا, اس سے یہ لگتا ہے کہ تقریباً مسافت صرف 7 دن کی تھی. 7 دن کے اندر امام حسین نے کربلا تک کا سفر مکہ سے کیا. اس تعلق سے آج ایک اعتراض دفاع کے نام سے ایک کتاب لکھی گئی ہے, اس کے اندر امام حسین کی ذات پر دیوبند کے ملا نے کی اور یہ کہا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ امام حسین مکہ سے کربلا 7 دن میں پہنچے ہوں, کیونکہ مکہ سے کربلا تک پہنچنے میں 28 دن کا سفر طے کرنا پڑتا ہے. یہ اعتراض آج ان لوگوں نے کیا مگر بریلی کے تاجدار امام اہل سنت اعلی حضرت نے اپنے دور میں اس اعتراض کا جواب دے دیا اور کہا امام حسین کس انداز سے چلے, کیسے کیسے چلے, پوری کیفیت کو آپ نے پیش کی اور پیش کرنے کے بعد میں امام اہل سنت اعلی حضرت نے عربیوں کے تقریباً 336 قسم کے گھوڑوں کا ذکر کیا اور ان گھوڑوں میں ہر ایک کی چال کو بتایا کہ اس نسل کا گھوڑا اتنی رفتار میں چلتا ہے, اس نسل کا گھوڑا اس اتنی رفتار میں چلتا ہے, اس نسل کا گھوڑا اتنی رفتار میں چلتا ہے. اور امام حسین جب میدان کربلا کے لیے چلے تھے تو امام حسین میمون نامی گھوڑے پر سوار تھے جس کو دوسری زبان میں دلدل کہا جاتا ہے. اعلیٰ حضرت نے تحریر فرمایا اس گھوڑے کی رفتار اتنی تھی کہ وہ گھوڑا 7 دن کے 5 دن کے اندر مکہ سے کربلا کا سفر طے کر لیتا.
पूरी कैफियत आपने नमाज उसमें जोड़ा है, बताया है। बैर गए उस बात में जमीनी तौर पर एक सवाल आ गया कि हर एतराज का जवाब परेली के ताजदार ने दिया। आज माहे मुहर्रम की इस तारीख में हमें तनहा हुसैन सुनना है। प्यारे ख्वाजा ये कहते हैं शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीपनाह अस्त हुसैन। ऐ हुसैन आजम आप कैसे बादशाह हैं, आपका बच्चा प्यासा है, आप कैसे बादशाह। ऐ हुसैन आजम आप कैसे शाह, आपका अकबर बेवतन है, आप कैसे शाह। ऐ हुसैन आजम तीन दिन के भूखे और प्यासे हैं मगर आप कैसे बादशाह है, एतराज है लोगों का। तो इसका जवाब ये मिल रहा है जो तख्त पर बैठा था वो भिखारी बन करके हुसैन से कहता था हुसैन दे दो, हुसैन दे दो। 22,000 फौजियों को भेज करके उसने कहा था हुसैन दे दो, क्या दे दो, अपना हाथ दे दो। आखिर हुसैन के हाथ में क्या कमाल था कि यजीद और यजीद की 22,000 तलवारें एक भिखारी की शक्ल में हुसैन आजम के बारगाह में गदा बन करके कहती हुई जा रही है हुसैन हाथ दे दो। ऐ हुसैन आजम आपके हाथ में क्या है जो आप देने के लिए मना कर रहे हैं और यजीद लोग लेने की जिद कर रहे हैं। तो हुसैन के बारगाह करम से आवाज आ रही है यही वो हाथ है जिस हाथ को नबी ओजहा ने अपना हाथ फरमा करके सदाकत का जान दे दिया, अदालत का जान दे दिया, सखावत का जान दे दिया, शुजात का जान दे दिया, बुलंदी का जान दे दिया, बर्तरी का जान दे दिया। ऐ हुसैन तेरा हाथ तन्हा हाथ नहीं है बल्कि तेरा हाथ अबू बकर सिद्दीक का हाथ है, तेरा हाथ उमर फारूक का हाथ है, तेरा हाथ उस्मान इब्ने ज़ुबैर का हाथ है, तेरा हाथ अली शेर का हाथ है। और नबियों के नबी ने अल हुसैन व मिन्नी व अमा मिन अल हुसैन फरमा करके दुनिया के लोगों को बता दिया है हुसैन का हाथ सिर्फ बुढ़ी का हाथ नहीं है, हुसैन का हाथ नबियों के नबी का प्यारा हाथ है। तो मुस्तफा जाने रहमत ने अपने प्यारे नवासे को अपना हुसैन कहकर के बता दिया कि हुसैन का हाथ नबी का हाथ है। नबी ये दो जहां के नवासे ये कहना चाहते हैं जो चीज अपनी हो आदमी उसको दे सकता है, हुसैन अपने नहीं नबी के दीन के। हुसैन आजम की शान में नबी ये दो जहां अनीसे बेकसा के प्यारे पोते ने कर्बोबला की उस रंग को देख करके अजमेरे मौला की सरजमीन से कहा दीन अस्त हुसैन और दीपनाह अस्त हुसैन। ऐ मेरे प्यारे भाका हुसैन को आपने दीन कहा तो हुसैन कहां कहां दीन है और कहां कहां दीन की पनाह है। हुसैन को आप दीन फरमा रहे हैं तो दीन की दीन कहाँ है, दीन की पनाह कहाँ है। तो प्यारे ख्वाजा के बारगाह करम से आवाज आ रही है मेरे जद्दे करीम हुसैन की शान ये है जब वो आमना के लाल फातिमा के प्यारे नूरे नजर बन करके फातिमा की गोद में है तो हुसैन दीन है। हजरत अली के हाथ में है आगोश में है तो हुसैन दीन है। नबी ये दो जहां के पुष्ट पर है तो हुसैन दीन है। आकाए दो जहां के गर्दन पर है तो हुसैन दीन है। मदीना तैयबा की गली में है तो हुसैन दीन है। असगर के बाप के रूप में है तो हुसैन दीन है। अकबर के बाप के रूप में है तो हुसैन दीन है। अब्बासन दरबार के बाप अब्बासन दरबार के भाई के रूप में है तो हुसैन दीन है। हुसैन दीन है।
चंद साल के लिए है, दिलों पर हुकूमत तो आमना के लाल ने की है, दिलों पर हुकूमत तो अबू बकर सिद्दीक ने की है, दिलों पर हुकूमत नबी के चार यार और सहाबा ने की है, और दिलों पर हुकूमत पैगरे सबर रजा इमाम शहदा अली को फातिमा के नूरे ऐन जनाबे प्यारे हुसैन ने की है। अरे इंसान पर इंसान, जानवरों पर मेरे आका हुसैन की हुकूमत। खैमे के अंदर गए हैं हुसैन, हजरत शहरबानों से कहा गए शहरबानों आराम में तुझको दे ना सका, तकलीफ ही तकलीफ दिया पूरी जिंदगी में, अरे वो मेरे बाप जो सोच करके तुम आई थी मेरे खानदान की बहू बनने के लिए, वो महीने में पूरी ना कर सका, अब तुम्हारा शोहर दुश्मनों के नरवे में जा रहा है, दोनों बीवियां कहती हैं हम मान के लिए नहीं आए थे, हम आए थे आपके घर तो फातिमा के लाल की मोहब्बत के लिए आए थे। बीवी बोल रही सैयदा ज़ैनब के पास पहुंचे हुसैन, खैमे के तरह बहन ज़ैनब आखिरी लम्हा है, बच्चे को कुर्बान कर दिया मेरी मोहब्बत में, शोहर से इजाजत लेकर के मदीना से मक्का का सफर तूने किया, मक्कतुल मुकर्रमा से कर्बला का सफर तूने किया, ए बहन अब तेरा भाई जा रहा है, अब तू बोल तो सैयदा ज़ैनब कहती है भाई मैंने आपको सिर्फ भाई की नियत से मोहब्बत नहीं की है,
मैंने आपसे मोहब्बत की है तो फातिमा के लाल के औलाद की नीयत से मोहब्बत की है। हजरत इमाम हुसैन एक एक से बात कर रहे हैं, अपने पूरे नजर लखते जिगर के पास पहुंचे जिसे दुनिया में अली ये औसत इमाम जरूर आबदीन है। बेटा अकबर शहीद हो गए, असलर चले गए, बेटा मैं जा रहा हूँ। लड़ते काटते हुए नहीं अब्बा हुजूर, आपकी बारी नहीं है, जब तक मेरे जिस्म में जा रहे मैं आपके नाम पर कुर्बान होता रहूंगा। आपने कहा हुसैनी सादात के नस्ल का सिलसिला तुम्ही से चलेगा। ऐ बेटा यजीदियों से दो चार बात करता हूँ, जाने शहादत को मौत कर देता हूँ, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा, तुम्हारे जिस्म में कोई भी तकलीफ और उस तरह नहीं देगा जिस तरह की एक इंसान दूसरे इंसान के आराम को काटता है। ऐसे आबदीन आप यहाँ बैठ करके आराम करो, मगर एक बेटे की आवाज आती है, नहीं नहीं अम्मा हुजूर, आपको मैं बाप की हैसियत से नहीं देखता हूँ, आपको मैं बाप की हैसियत से ही नहीं देखता हूँ, बल्कि मैं आपको फातिमा के लाल की हैसियत से देखता हूँ। नाना जान ने कहा है हुसैन से मोहब्बत उससे मोहब्बत है, हुसैन से प्यार मुझसे प्यार है, यानी 25 सकीना को आपने तसल्ली दी है, प्यारे आका हुसैन ने अपने सम्मान नबी ये के जहां के अमाना से बांधा है, नबी ये के जहां के लिबासे ने अपने हाथ से की कतारे हैदरी करी है, नबी ये के जहां के लाल ने सैयदा फातिमा के चादरे मोहब्बत को अपने जिसमें नाजीन पर डाला है, नबी ये के जहां के लिबासे ने हजरत अमीर हमजा की ढाल को ली है, नबी ये के जहां के लिबासे ने अपने कमर के अंदर शहादत को
जमीन करबला में कौन चलना तो खुदा वहां देखते हैं। इतने बहादुर है मेरे पापा हुसैन के हाल में वो एक नामा करके 25 सदीना पे उठाते हैं, सीने से लगाते हैं। एक गाड़ी 25 सदीना तू क्या कर रही है? एक रक्त ऐलान है बिनल्लाह मासाबरीन पेशे अल्लाह साबरीन के साथ है। ए मेरी बेटी सदीना यही तो मेरा इम्तिहान है, ये मेरे इम्तिहान की घड़ी है। ए मेरी बेटी सदीना जब मेरा दिन कुर्बान होगा, जब मेरा सर कटेगा, जब मैं कुर्बान होगा, ये मेरी बेटी सदीना देख मेरी कुर्बानी से नबी ये तो कहां का दीन बचेगा, क्योंकि नबी के तीन ने मुझसे कहा है हुसैन तुम उसको बता दे, हुसैन तुम उसको बता दे, हुसैन तुम उसको बता दे। तुरंत से सैयदना इमाम हुसैन तारी कुछी सकीना को लेते हैं, कहने के नाम ले जाते हैं, तसल्ली देते हैं। ए बेटी सकीना तो क्यों हम में है वो तू अपना हुजूर के दिल के अंदर नहीं कैसे पैदा हो रही है? अगर आप गैर बेकारे काम सामने दुनिया मुझे यकीन कहेगी और मेरी देख रेख करेगी। इमाम हुसैन बोलते हैं तुम्हारी माँ शहरबान के सामने खुतबा देते हैं, पहचानो जानो मानो। आका हुसैन आपने जब खुतबा दे दिया उसके बाद में हुआ क्या? इब्ने साद कहता हुसैन हम आपको जानते हैं, आपकी अजमत को मानते हैं, आप सैयदा फातिमा ज़हरा के नूरे नजर हैं ये भी जानते हैं, अली के बेटे हैं ये भी जानते हैं, नबी के निवासे हैं ये भी जानते हैं। मगर यहाँ अजमत बताने की जरूरत नहीं हुसैन, या तो बैत करो या तो लड़ने के लिए तैयार हो। आका हुसैन ने कहा आओ, यजीदियों ने समझा तीन दिन का भूखा है हुसैन, तीन दिन का प्यासा है हुसैन, एक बात निकले चलो लड़ते लड़ते कर दे। हुसैन ने इस तरह तमाम आजमाई की और 1536 लोगों को जो सवार थे उनको प्यारे आका हुसैन ने चंद ही सातों में चीरे और कबरी की तरह काट दिया। सन्नाटा मच गया यजीदियों में, यजीदी लोग कहते हैं जब हुसैन आजम की तलवार चलती थी तो हम लोगों को ऐसा लगता था
कि अली शेर खुदा की ताकत और कुव्वत यारे हुसैन के पासों में आ गई। ऐसा लगता था कि प्यारे अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक मदीना शरीफ से अपनी पूरी रूहानियत के साथ हुसैन आजम के सर पर सवार किए गए हैं। ऐसा लगता था कि सैयदा फातिमा तैयबा फातिमा राकिया फातिमा साहिदा फातिमा हम सबकी प्यारी फातिमा अपने दस्ते दुआ को उठा करके हुसैन आजम के हक में दुआ कर रही है। ऐसा लगता था सगीरे करमो पड़ा में मदीने वाले मुस्तफा आकर के हुसैन के पुश्ते मुकद्दस को दबा रहे हैं पर बहुत बेदार रहे हैं। ओ नवा हुसैन आगे बढ़ता था यजीदी को बांटता था मैं सुनों को बुलंद कर हवा किया और कितने पैदल को मारा तारीख खामोश है। 22,000 लोग पहले आए थे उसमें 18,338 लोग बचते थे। हुसैन ने माकमा कर दिया। यजीदियों ने कहा अगर एक एक करके जाओगे तो कोई मतलब नहीं जाएगा, सबकी औरतें बेवा हो जाएंगी, बच्चे यतीम हो जाएंगे। यजीद से इल्हाम मिलना तो दूर की बात, दुनिया हमेशा हमेशा हमारे खुशदिली होने के लिए ऐलान करती रहे। इब्ने साद ने कहा हर जहां जानी से हमला करो। 22,000 पहले वो थे, 18,300 कुछ की तादाद में जो लोग हैं हर जहां जानी तीरों से तलवारों से गिन्नियों से बर्छियों से मेरे आका हुसैन पर हमला कर रहे हैं। आए आका हुसैन आखिर आपका कसूर क्या है? बुलाया इन्हीं लोगों ने, पानी बंद किया इन्हीं लोगों ने, आपका कसूर क्या है जो आपके साथ ये हो रहा है? तो हुसैन इब्न हसन की बारगाह से आवाज आ रही है, यजीद चाहता था शरीयत की तालीम को पामाल कर दिया जाए, यजीद चाहता था कुरान के साथ मस्जिद के मिहराबों में शराब की बोतलें हो, यजीद चाहता था चाहे एक जानिब मिंबर पर कुरान का वर्क रखा हो वहीं दूसरी जानिब ताश की पत्तियां भी हो, यजीद चाहता था जिस तरह और लड़कियों से रिश्ता किया जा सकता है निकाह हो सकता है ऐसे ही सगी बहन के साथ भी निकाह कर लिया जाए। यजीद ये चाहता था मस्जिद का इमाम मस्जिद हो, यजीद ये चाहता था मस्जिद के मीनार को गिरा दिया जाए मकान के रूप में मस्जिद का मीनार हो, यजीद ये चाहता था मस्जिद के मौसम चाहे एक वक्त में मस्जिद को कब अल्लाह अकबर कह रहा हो तो दूसरे टाइम में शराब के अड्डों पर दिखाई दे रहा हो। मेरे आका हुसैन ने कहा था कभी ऐसा नहीं होने दूंगा, यही मेरे आका हुसैन का कसूर है। हुसैन आजम ने कहा था हुकूमत किसको करना है अपने घर में कमरे, ये दीन मुस्तफा का है, मुस्तफा के दीन में हुकूमत चलेगी तो किसी और की नहीं चलेगी, नबियों के नबी की चलेगी। हुसैन आजम यही चाहते थे, हुसैन आजम की ख्वाहिश यही थी कि जो शरीयत मुस्तफा जाने रहमत ने दी है वही शरीयत सुबह कयामत तक चलती रहे। यजीद चाहता था नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। यजीद ने भिखारी बन करके हुसैन से हाथ मांगा। हमने कहा नादान तुझको मांगना ही था तो कुछ और मांगता, हाथ क्यों मांगा? हाथ को सब समझता था। हुसैन आजम ने कहा हाथ नहीं दूंगा, गर्दन दे दूंगा, हाथ नहीं दूंगा, निकाले कर्मो बना के सामने और तारीफ है कर्मो बना इस बात की शहादत देती है कि हुसैन पाक ने जिस चीज को देने के लिए कहा था वही दिया आपने, जिस चीज को ना देने के लिए कहा था उसको अपने पास बचा के रखा। गर्दन का रोक किसी दिन ने मगर आपका हुसैन ने गर्दन बचाने के लिए नहीं कहा था, दीन बचाने के लिए कहा था, दीन को बताया, हाथ को बताया, यजीदियों को बताया कि है यजीदियों हुकूमत तुम्हारी नहीं है, हुकूमत तो हुसैन आजम शहीद करबो बला की है और मांगना था तो उसने हाथ मांगा। यजीद तुझको मांगना ही था तो हुसैन से नबी की शफाअत मांग।
यजीद तुझको मांगना ही था, तो हुसैन से अबू बकर सिद्दीक की सदाकत मांगता। मगर ये कहां हो सकता है, बात तो लंबी हो जाएगी। अज़ीज़ाने गिरामी, पैगरे सब्र इमाम शुहदा मैदान कर्बला में घोड़े की तशरीफ फरमाए, यजीदियों में हंगामा है, मीटिंग हो रही, कैसे हुसैन की तलवार को रोकी जाए। हुसैन की तलवार में जलाली की इज्जत आ चुकी है, अब हुसैन की तलवार को कैसे रोका जाए। हुसैन हसन की तलवार को रोकने का मंसूबा बनाया जा रहा है, अगर नहीं रुकी हुसैन की तलवार तो सबके बच्चे यतीम हो जाएंगे। रोकना चाहते हैं, जुमे का दिन है, मेरे आका हुसैन मैदान लहरे फरात की जानिब घोड़े को आगे बढ़ाया, वजू पानी को हाथ में लिया तो सारा का पानी सबका सब खून से तरबतर हो गया। आपने पानी को वही डाला, तैमन करने की नौबत नहीं आई क्योंकि तैमन करने का मौका ना था। जमीने कर्बला पे कैसे तैमन करते, जुमे की नमाज तरह होती नहीं है। हुसैन आज़म ने कहा, दुनिया में आज मेरे नाना का खुतबा हो रहा है, जुमे की नमाज तरह हो नहीं सकती, तो हुसैन आज़म अपने नाना की शरीयत के मुताबिक घोड़े के सीन पर यजीदियों से कहते हैं, यजीदियों जुमे का दिन है, कम से कम मुझे नमाज तो पढ़ने दो। कहते नहीं हुसैन, हम नमाज नहीं पढ़ने देंगे। अरे हुसैन, हम नमाज नहीं पढ़ने देंगे, अगर तू नमाज की हालत में हो गया हुसैन तो तेरे जिस्म के अंदर अलग ताकत आ जाएगी, फिर हम लोग को रोक नहीं सकते हैं। हुसैन आजम शहीद कर्बला में यजीदियों को ना देखा, अल्लाह की रजा के लिए घोड़े के सिर पर बैठे बैठे जिसकी सारी बात का चेहरा था अल्लाह अकबर कह करके नमाज की नियत को बांधते थे। यजीदियों ने देखा अच्छा मौका है, तलवार हुसैन की रुक चुकी है, ये हुसैन के रुक चुके हैं, घोड़ा हुसैन का रुक चुका है, मौका है, और जहां बनी हुई हमला कर रहे हैं, उसी पेशानी पर तीर बेबस्त होता है। मेरे आका हुसैन उसकी शान को देख करके बिल्कुल चकरा जाते हैं, और जैसे ही नहीं उठा सके, इसकी जांच पड़ताल करते हैं कि कितने
कितने मंजिले की बिल्डिंग का वजन ये इमारत उठा सकती है, कितनी मोटी सरिया डाली जाएगी। आका हुसैन की सुन्नत से पहले हजरत जिब्रील अमीन ने नबी की बारगाह में कर्बला की मिट्टी की सैंपल की शक्ल दी, उसका एक हिस्सा उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा के पास सरकार ने पेश किया था और उसका दूसरा छोटा सा हिस्सा हुसैन के पास था। हुसैन आजम जब कर्बला में गए थे तो आपने उसी सैंपल वाली मिट्टी से जमीन कर्बला को उनका निर्माण किया। जमीन कर्बला कयामत के मंजर में उस हाल में आके कर्बला ने इस जुल्म को बर्दाश्त कैसे किया, तो उलमा बयान फरमाते पहले जिब्रील अमीन ने सारे जमीन को जांचा पड़ताला कि कौन ऐसी जमीन है जो जमीन इस जुल्म को बर्दाश्त कर सकेगी। दुनिया की सारी जमीनों को जांचा गया लेकिन हर जमीन ने कह दिया मुझसे जब हुसैन की बारी आई तो जमीने कर्बला गमगीन होकर के बोलती है मुझसे हो तो सकेगा मगर शब्द है कि हुसैन के कब्र को हमारे ऊपर बनाया जाए, क्योंकि जब जुल्म होगा यजीद का, सितम होगा यजीद का, पानी बंद करने का होल होगा यजीद का, तो मैं भी बर्दाश्त नहीं कर सकती, मैं बर्दाश्त हो जाएगी। हुसैन का जिसने कहा होगा तो अल्लाह और इस जिस्म की बरकत से मुझको करार ही करार दे दे। ये वादा हो गया, हुसैन आजम शहीद हो गए, सरे अजहर को यजीदियों ने अपने पास लिया, जिसमें नाज़रीन ज़मीने कर्बला भी अगर वो चाहते तो वहां से ले जा सकते थे, मगर वादा पहले हो गया था नहीं ले जा सकते, क्योंकि ज़मीने कर्बला के करार की थी जिसमें हुसैन का होना वहां जरूरी है। इमाम हुसैन जब शहीद हो गए तो जिन्नातों ने नौहा किया, रोना धोना शुरू किया और जंग के दौरान अलमा ये बयान फरमाते बल्कि रवायात में आया है जो कि शामे कर्बला किताब है उसके अंदर भी और खुतबात मुहर्रम के अंदर भी इस रवायत को जिक्र किया गया और हमने भी अपनी किताब शुहदाए कर्बला में इस बात को लिया है। इमाम हुसैन की शहादत के मौके पर जब इमाम हुसैन की तलवार चल रही थी तो जिन्नातों का सरदार आया जो हजरत अली शेर खुदा मुश्किल कुशा के हाथ पर मुसलमान हो गया था। उसने कहा हुजूर आप मुझको हुक्म दे मैं अभी एक ही जस्त में यजीदियों को सबको मिटा देता हूं। तो मेरे आका हुसैन ने कहा यह है इम्तिहान गाह दर्सगाह में एक शागिर्द वस्तास से बदल नहीं सकता है, लेकिन इम्तिहान गाह में इम्तिहान में बैठने वाला दूसरे से मदद ले नहीं सकता। अगर इम्तिहान गाह में बैठने वाला तालिबे इल्म कहीं काम कर ले किसी से मदद ले तो उससे उस बच्चे के कमजोर होने के बारे में समझाता है। मेरा हुसैन यही मेरा नाना को पसंद है, यही मेरी माँ को पसंद है, यही मेरे अल्लाह हुजूर को पसंद है, यही मेरे भाई बच्चे मुस्तफा को पसंद है,
जब इमाम हुसैन की शहादत होगी लंबा वाकया है, लेकिन थोड़ी सी बात के लिए मां वाली कर दो कैसा जुर्म उन जालिम को उठाया है। मैं ये सोचता हूं कभी कभार कि आखिर कयामत कायम क्यों नहीं हो गई, लेकिन हालात के हमारे सोचने से आज के सोचने से क्या होगा। वो तो अहले बैत के चश्मो चराग हैं जो दीन इस्लाम को सींचने के लिए आए, मजहब इस्लाम को परवान चढ़ाने आए हैं। तारीख ये कहती है कि ऐसे हाल के अंदर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की शहादत के बाद यज़ीदियों ने अपने अपने खैमे में जानवरों को ज़बह किया, गोश्त बनाए, खाना पीना शुरू किया। रात की सियासत में सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला खैमे के बाहर बैठ करके जाती है मैदान कर्बला में, ज़ुल्फ़िकार क़ैदी को उठा कर लाती हैं और सारे शहदा की लाशों को पहरा दे रही है। एक जगह बैठ गई है बेचारी सैयदा ज़ैनब। रात की स्याही में खातून के आदि की आंख में सूझी, जैसे ही आपने महसूस किया आपने कहा कौन है जो रात के सन्नाटे में अहले बैत के खैमे की गाली मार रहा है, क्या तुम सब ये जानते हो क्या कोई अहले बैत के अंदर ज़ुल्फ़िकार को उठाने वाला नहीं। तो सैयदा ज़ैनब ये कहती है कोई इस बात को सोच करके आगे ना बढ़े, अब अली की बेटी ज़ैनब ज़ुल्फ़िकार उठा चुकी है। सैयदा ज़ैनब ने जैसे ही इस जुमले को बोला, आवाज आती है बेटी मैं कोई और नहीं, मैं तेरी माँ फातिमा ज़हरा सुभानअल्लाह। सैयदा ज़ैनब जाती है और जाने के बाद में कहती है, माँ फातिमा उस वक्त आप कहाँ थी जब मेरा भतीजा 6 माह का था, तड़पता तड़पता जाने शहादत को नोश कर लिया है। ऐ मेरी माँ फातिमा उस वक्त आप कहाँ थी जब हम सभी है पैगंबर हजरत अली अकबर के जाने शहादत को नोश किया था। ऐ मेरी माँ फातिमा उस वक्त आप कहाँ थी जब भाई हजरत के निशानी नासिम की जवानी खाकी पत्थर वसला के खून में लथपथ हो रही थी। ऐ मेरी माँ फातिमा उस वक्त आप कहाँ थी जब आपका प्यारा लाडला हुसैन दुश्मनों के नखरे में था। तो सैयदा ज़ैनब से हजरत सैयदा फातिमा ये कहती है, ऐ बेटी मैं कहीं और नहीं थी, मैं उस वक्त यही थी। ऐ माँ उस वक्त जाहिर क्यों नहीं थी, अब जो तू जाहिर हो गई है। तो हजरत फातिमा ये कहती है, ऐ बेटी ज़ैनब देख मैंने हुसैन की शहादत को भी देखी है, अब तेरे इम्तिहान को भी देख रही हो, असगर की लाश को अख्तर की लाश को हजरत हुसैन की लाश को देख करके अपने दिल में राहत का जलवा जला रही हो और दुनिया वालों को बता रही हो कि देखो शहजादी फातिमा मैदान कर्बला में जहां अपने बच्ची की निगाह पानी कर रही थी वहां शहजादा के लाशों में भी अपने मोहब्बत की नजर से देख रही थी। नारी उसे कहती है, रात का सन्नाटा बढ़ता जा रहा है, इतने में यजीदियों ने कहा कहीं कोई चराग नहीं है, रोशनी नहीं है, उन लोगों ने सामान को लूटना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि सैयदा ज़ैनब ये कहती है, रात की तारीकी में एक अब एक रात का
यजीदी आया जिसके एक आंख के अंदर रोशनी थी, एक ही आंख से दिख रहा था। अंसारी बादशाहों एक जगह बैठी हुई थी। हजरत अली अकबर के प्यारे भाई हजरत इमाम सुलेमान जिस चमड़े की छाल को लेते हुए थे, उन नादानों ने हजरत इमाम सुलेमान को वहां जमीन पर गिराया और उस चमड़े की छाल को भी खींच लिया। और खींचने के बारे में कहा, ये कैसे मच गया? सैयदा ज़ैनब ये कहती है, मैं इन सारी चीजों को सोचते रही और वो जब यजीद के खैमे में पहुंचा और खैमे के हाल को बयान किया, यजीदियों ने कहा, अगर खैमे हुसैन में अब खाना और पानी नहीं दिया जाता है तो लगेगा कि हम पर कयामत कायम हो जाएगी, अल्लाह की तरफ से अजाब नाज़िल हो जाएगा। और लोगों ने प्लान बनाया, अब किसी ना किसी अंदाज से हैवे हुसैन तक पानी को पहुंचा दिया जाए, कुछ ना कुछ खाना पहुंचा दिया जाए। और लोगों ने कहा, फिर पानी और खाना लेकर के कौन जाएगा? तो उन सब में से इब्ने साद ने मुकम्मल प्लान के साथ कहा, आप लोगों को इसके बारे में तरद्दुद करने की जरूरत नहीं है, हमारे पास है वो सामान, तो हैवे हुसैन तक शहादत को नोश कर लिए, मगर हुर की बीवी यजीदियों के खैमे में कैसे? तो इसका जवाब यह है, इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला के पास आने से पहले हुर भी यजीदियों ही के थे, यजीदियों में थे, इसके से हुर की बीवी यजीदियों के खैमे में रह गई थी। और हजरत हुर रजी अल्लाह तआला ने जब मैदान करबला ने जन्नत और जहन्नम को देखा, या हुसैन आलम ने चमकते चेहरे के नूर को देखा, सामने आ जाए तो हम ही खा लेते हैं, मगर पेट के
अल्लाह की जमीन पर शुरू से किया गया है कुछ ऐसे माहौल में भी नबी को लाता और नारों में याद आता है खाना पाना पानी तुम्हारे पास अब आ गए पहले छोटे को खिला दो और छोटे को पिला दो उसके बाद में खाओ और पियो तो हजरत सैयदना आयशा वो पानी लेकर के यानी बच्ची सकीना के पास पहुंचती है जिनकी उम्र 7 वर्ष की है हजरत सकीना के पास पहुंची यानी सकीना बेहोशी की कैफियत में है हजरत सैयदना आयशा ने उस पानी के चंद कतरे को लिया हजरत सकीना के चेहरे पर छिटका मारा है आंख आपने खोल दी है और काहे रूपी सैयदना क्या आई हो तो बोलती है ऐ बेटी सकीना ये पानी आया है पानी पी लो तो हजरत सकीना ये कहती है क्या आपने पानी पी लिया तो बोलती नहीं नहीं नाना का फरमान है पहले छोटे को पिलाओ छोटे को पिलाओ पान में खाना और पीना हजरत सकीना 6-7 साल की उम्र है जब आके सुनती है पानी को अपने हाथ में लेती है और छोटे छोटे कदमों पर ये छोटे छोटे कदमों से ये नारे कर्म बनाती है शरीर पर दौड़ने लगती है हजरत सैयदा सकीना के पीछे पीछे सैयदा सहमत जा रही है और कहा बेटी सकीना पानी लेकर के कहाँ जा रही है तो कहा अभी आपने कहा है कि पहले छोटे को पिला दो छोटे को पिला लो उसके बाद में खाओ पीए अरे मैं सबसे छोटी नहीं हूँ सबसे छोटा तो मेरा भाई मजदूर है मेरे चाहते है पहले असल को पिला दो अल्लाह अल्लाह क्या कयामत रहा होगा कैसा वहाँ बोल रहा होगा एक छोटी बच्ची असल के किसी के पास पहुँचती है पानी को लेकर के कहती है अरे भाई पानी लेने के लिए गए थे पानी नहीं आया था भाई मेरे आपका हुजूर पानी की तलबी के लिए हाथ को लेकर के यजीदियों के सामने गए थे पानी ना मिला था सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और वो काफ़िला वहां से चलता है चलते चलते
कूफा के करीब आता है इब्न ज़ियाद के दरबार में क्या क्या हाल होता है ये किसी से पूछता नहीं है। इब्न ज़ियाद ने सरे हुसैन के साथ बड़ी ज़ाती की। इमाम हुसैन का सर चल रहा था मगर सरकार के एक सहाबी हजरत ज़ैद बिन अरकम ये कहते हैं, मैं जब ये काफिला आ रहा था अपने घर के अंदर था, छत के ऊपर से देखा चेहरे के ऊपर से नूर ही नूर नजर आ रहा है। मैंने अपने मकान की खिड़की से कान को हुसैन आजम के सर के करीब की तो हुसैन आजम के दोनों लब हिल रहे हैं और इमाम हुसैन कुरान की तिलावत कर रहे हैं। बोला कि हुसैन आजम अपने जिंदगी की गवाही दे रहे हैं। वला तकुल लिमन युक्तल फी सबीलिल्लाहि अमवात, अल्लाह की राह में कत्ल किए जाते हैं वो मरते नहीं बल्कि वो जिंदा होते हैं। इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु का यह कहना है। और आगे बढ़ने के हाल में एक जगह सरे हुसैन जो नेजे पर था जमीन पर गिर जाता है नेजे के साथ और नेजा वो जमीन में गड़ जाता है। गोली जो नेजा लेकर के चल रहा था सरे हुसैन का बहुत कोशिश करता है मगर वो नेजा वहां से उठना नहीं है। बड़ी कोशिश हुई गई यहाँ तक की इमाम ज़ुरुल आबिदीन के पास आया गया और इमाम ज़ुरुल आबिदीन के जिसमें नाज़िर पर कोड़े की मार उन लोगों ने शुरू कर दी और कहा मेरी कोशिश से हुसैन का सर आगे तो नहीं रहा है। ऐसे आप ही हमारे अपना हुजूर से बहुत काफला आगे चले। गोया कि उनको भी मालूम है हुसैन शहीद हो गए हैं मगर वो जिंदा है। हाल ये होता है हजरत इमाम ज़ुरुल आबिदीन ने कहा इस काफले की सरबराही मेरे अब्बा हुजूर से कर रहे हैं लेकिन जो इस वक्त हमारे काफले में है सबसे मुअम्मर है वो मेरी फूफी सैयदा ज़ैनब है। चुनांचे हजरत ज़ैनब के पास आए और कहा ऐ फूफी जान काफला आगे बढ़ नहीं रहा है। तो हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला दूर अंदेशी देखो वो बर्दस्ता ये कहती है कुछ ना कुछ मामला हुआ है और मुझको चलो मैं देखूं काफले के अंदर क्या हुआ। हजरत सैयदा ज़ैनब ये कहती है सारे अहले बैत के अफराद के सवारियों को गिना जाए शुमार किया जाए सबकी सवारी गिनी जाती है एक सवारी कम होती है और एक सवारी बगैर सवार के नजर आती है और वो सवारी हजरत सकीना की थी। प्यारी सकीना सवारी के ऊपर से जमीन पर गिर चुकी है। हजरत ज़ैनब से कहा गया ऐ ज़ैनब तुम ही सकीना को पहचानती हो तुम ही तलाश हो। रात की तारीखी में हजरत ज़ैनब प्यारी पत्नी सकीना को तलाशने के लिए आगे बढ़ती है तो आपने एक बुर्का पोश खातून को देखा। खातून को देखने के बाद में आपने कहा वो बूढ़ी माँ आप ये बताओ कि आपने मेरी सकीना को देखा है। इतना कहना होता है बूढ़ी माँ ने अपने बुर्के के कपड़े को हटाया और कहा हाँ हाँ देख यही तेरी बच्ची सकीना है। तो सैयदा ज़ैनब ने हजरत सकीना को देखा और जितना खुशी का इजहार किया हाँ यही मेरी बच्ची सकीना है। इतना देखने के बारे में हजरत सकीना को लेती है तो जितना हजरत ज़ैनब कहती है जिसने तुम मेरी इस बच्ची की हिफाजत की है मेरी मदद की है। तो उन्होंने अपने चेहरे से कपड़े को हटाया और कहा जाना चाहते हो
एक के साथ जो ना जाए तो बेहतर होगा। गुरु श्री प्रेम बाम पसंद सही तरह ऐसे हाल में हजरत सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने आप को पेश किया इमाम ज़ुल आबिदीन से कभी वो गुफ्तगू करता है और इमाम हुसैन के सरे अतहर पर जो चमकता चेहरा था डंडे से कहता है ये अमीर मोमिन का मुस्ताख माजल्लाह बड़े नाजुबा जुमले बोले बोले जो मैं बोल नहीं सकता। पहले इमाम हुसैन के होठे मुकद्दस पर छड़ी को लगाता है। हजरत ज़ैद बिन अरकम जो वहां भी थे यहाँ के दरबार में मौजूद थे उन्होंने बर्दस्ता कहा है इब्ने ज़ियाद अपने छड़ी को हुसैन पाक के लब से दूर कर ले क्योंकि मेरी आंखों ने देखा कि इसी लब को नबी के दो यहाँ कोसा करते थे नबी ये दो यहाँ कोसा लिया करते थे। अब हजरत ज़ैनब से वो गुफ्तगू करता है तो सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत घमघन आवाज में एक बराबर से गुण एक जामे खुतबा देती है। खुतबे की आवाज को सुनकर के हजरत इब्ने अफीफ नबी के एक सहाबी है जो नाबीना है दोनों आंख के नाबीना है उन्होंने कहा दरबार के अंदर ये जानी पहचानी आवाज लग रही है मुझे लगता है कि अली शेर खुदा मुश्किल कुशा दामाद पैगंबर की बोली है। लोगों ने कहा ये दामाद पैगंबर की बोली नहीं सैयदा ज़ैनब की बोली है। तो सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इब्ने ज़ियाद के दरबार में खुतबा दिया तो अपने अंदाज में नहीं दिया हजरत अली शेरे खुदा मुश्किल कुशा की अंदाज में दिया और अपने आवाज की पर्दादारी की और हमारे कौम की बेटियों को मिजाज दिया कि ज़ुल्म और सितम के माहौल में जहाँ हजरत ज़ैनब का बोलना जरूरी था वहां सैयदा ज़ैनब ने भी मर्दे का लिहाज रखा और अपने बाप के अंदाज में इब्ने ज़ियाद के दरबार में गुफ्तगू किया और इब्ने ज़ियाद के होश ठिकाने लगा दिए। तो हम किस खेत के हैं आज एक पर्दा होकर के तो और की बेटियां यहाँ और वहां जाती है वो अपना अंजाम सोच ले अल्लाह अल्लाह क्या मुंह दिखाएंगे सैयदा ज़ैनब को क्या मुंह दिखाएंगे हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला को पर्दे का ख्याल रखो इमाम हुसैन के बारगाह में से हम दीवारों को एक ही पैगाम आ रहा है किसी भी हाल में रहना शरीयत को मत छोड़ना नारा जान की मोहब्बत को मत छोड़ना सहाबे ग्राम को मत छोड़ना अहले बैत को मत छोड़ना कुरान की तालीम को मत छोड़ना अपनी जिंदगी को नबी के दो जहां की मोहब्बत में गुजारना। हुसैन आज़म ये पैगाम दे रहे हैं कि देखो हमारे सामने कितने जुल्म की और सितम की हवाएं चली हैं मगर मैंने रब के मर्जी के साथ कोई काम नहीं किया और सारी कायनात के अंदर उनके नाम का दर्जा बच रहा है क्योंकि हुसैन आज़म ने रब को राजी कर लिया है मुस्तफा को राजी कर लिया है। हम भी अगर अपने रब को राजी करेंगे नबी ये दो जहां को राजी करेंगे तो हमारे जाने के बाद में हमको दफन कर दिया जाएगा तो दुनिया के लोग हमारे कदमों को देखेंगे तो पाकिस्तान में कहेंगे कि कब्र में सोने वाला कोई यहीदी नहीं सो रहा है बल्कि कब्र में सोने वाला शहीद कदम पाक की मोहब्बत में जीने वाला सच्चा पक्का हुसैनी सो रहा है। ऐसी जिंदगी बना लो कि जब कसरों को तब गलियों से गुजरो तब गलियों से गुजरने के बाद में दुनिया के लोग देख करके कहें कि दुनिया का गुलाम नहीं जा रहा है बल्कि ये जा रहा है तो मदीने वाले मुस्तफा का दीवाना जा रहा है। कल में तौहीद है तेरी शहादत है हुसैन तू ना होता तो मैं रह जाती सलामत है हुसैन मिलने के इस्लाम को मिलता है दर से हयात कैसे भूले हम तेरा तू में शहादत है हुसैन हाल मेरा कुछ भी हो मेरा अकीदा है यही बख्शाए कि हमें तेरी मोहब्बत ए हुसैन तेरी बहादुरी को सलाम ए हुसैन तेरे तदब्बुर को सलाम ए हुसैन तेरे तफक्कुर को सलाम ए हुसैन तेरी अदालत को सलाम ए हुसैन तेरी सहाबत को सलाम ए हुसैन तेरी शुजाअत को सलाम ए हुसैन तेरी शरीयत को सलाम ए हुसैन तू जो तरीका लेकर के
کے چلا اس طریقت کو سلام اے حسین جو تو معرفت لے کر کے چلا اس معرفت کو سلام اے حسین جو تو محبت کا چاند لے کر کے چلا اس چاند کو سلام اے حسین تیرے بچے بچوں کو سلام اے حسین تیرے قیام کو سلام اے حسین تیرے رکوع کو سلام اے حسین تیرے سجدے کو سلام اے حسین تیرے قعدے کو سلام اے حسین تیرے زندگی کے ایک ایک لمحے کو سلام اے حسین یہاں بیٹھ کر کے کیا لوگ پیسہ تابع شریعہ کے جو کچھ بیان آغاز باب تھا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب الیہ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ आशुरा की दुआ पढ़नी है अभी।